We are starting with the very first chapter today. Ratio. We are starting with the very first chapter today. Ratio. आप देख सकते हैं आपके चैप्टर वन में देर टोटल फोर डिफरेंट चैप्टर्स, रेशियो, प्रोपोर्शन, इंडिसेस, लॉगरिथम. सो इन टुडेज क्लास वी आर गोइंग टू कंप्लीट रेशियो एंड प्रोपोर्शन विद ऑल द सम्स ऑफ द इंस्टीट्यूट मैट एंड एडिशनल सम्स ऑल्सो इफ रिक्वायर्ड. ठीक है. तो सर रेशियो होता क्या है? बेसिकली रेशियो को अगर हम लोग समझाने बैठेंगे किसी भी लेमैन को, एक आम आदमी को, इट इज अ कंपैरिजन ऑफ सिमिलर नेचर ऑफ क्वांटिटी हैविंग सेम यूनिट्स. Comparison of similar nature of quantity having same units. Underline the word similar nature, same units. Similar nature, same units. Similar nature, same units. ठीक है. तो अगर आज मान लो क्लास में किसी बच्चे को पूछेंगे कि बताओ तुम्हारा रेशियो क्या है, तो ही विल बी शॉक्ड कि क्या पूछ क्या रहे, हम अपना रेशियो कैसे बताएंगे. बट हम दो बच्चे को खड़ा करके पूछ सकते हैं व्हाट इज द रेशियो ऑफ योर मार्क्स. तो पहला वाला बोलेगा 15, दूसरा वाला बोलेगा 20. तो वी कैन इजीली फाइंड इट आउट व्हाट इट इज 3:4. इट इज अ वेरी बेसिक टर्म. वी हैव यूज्ड इट इन आवर अर्ली डेज ऑफ स्कूल लाइफ. सो इट इज बेसिकली एक्सप्रेस्ड इन अ फ्रैक्शन लाइक x:y और x:y. वी राइट इट लाइक दिस. This is the format we write and this is how we speak. We write x colon y, but how do we speak? It is x:y. It can also be expressed as, x by y or x:y. The general format of ratio is x:y. We generally write it like this and we speak like this, and it can also be expressed as a fraction or x:y. So going ahead, if we further try to classify or we further try to investigate what is x and what is y, we get that x is known as the first term, known as antecedent, and y is known as the second term, that is consequent. So ratio is basically antecedent is to consequent. Ratio is basically antecedent is to consequent. Clear? So I'm writing down here three examples of ratio. 2:3, 2:2, 3:2. I'm writing here three examples of ratio. 2:3. And 3:2. अगर किसी भी कॉमन इंसान से पूछेंगे कि बताओ इस तीन एग्जाम्पल में डिफरेंस क्या है, कोई भी देख के बोल देगा कि सर यहां पर पहला वाला टर्म इज स्मॉलर, यहां पर दोनों टर्म इक्वल है, और यहां पर पहला वाला टर्म इज बिगर. दैट कैन बी द मोस्ट प्रॉमिसिंग सिचुएशन. इसके अलावा और कोई सिचुएशन अगर आपके ध्यान में आता तो आप बोल सकते हैं, या तो पहला वाला छोटा होगा, तो पहला वाला बराबर होगा, तो पहला वाला बड़ा होगा दूसरे से, बिकॉज इट्स अ कंपैरिजन ना. तो इसी कंपैरिजन के बेस पर हम लोग बोल सकते हैं दिस इज रेशियो ऑफ लेसर इनइक्वालिटी. दिस इज रेशियो ऑफ लेसर इनइक्वालिटी. दिस इज रेशियो ऑफ
इक्वालिटी एंड दिस इज रेशियो ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी, दिस इज रेशियो ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी, दिस इज रेशियो ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी. What I'm trying to make you understand is that if A and B is the terms of the ratio in the form of A is to B, if A is greater than B, what will be the answer? If A is equals to B, what will be the answer? And if A is less than B, then what will be the answer? If A is less than B, then it is known as ratio of inequality, that is lesser inequality. Agar A bada hota hai, if first term is more than the second term, then it is greater inequality. And if first term is equal to second term, then it is ratio of equality. Then it is ratio of equality. आप लोग एक चीज नोट में लिखेंगे कि एंटीसीडेंट एंड कॉन्सिक्वेंट मस्ट बी ऑफ सेम यूनिट्स, मस्ट बी ऑफ सेम यूनिट्स, मस्ट बी ऑफ सेम यूनिट्स. And since they are of same units, we can say that ratio has no units. It is unit free. Ratio has no units. It is unit free. Sir, take an example. Ratio of 10 kg and 30 kg. Ratio of 10 kg and 30 kg. So what I will do? 10 kg is to 30 kg. I will cancel kg and kg. Since antecedent and consequent are having the same units, units get cancelled. Ultimately my answer is 1:3. My answer is 1:3. So one more thing which we can learn from this particular example is that the ratio is expressed generally in lower terms. We could have left the answer in the way 10:30. We could have done this. Why we write it as 1:3? Generally we try to solve the ratio in simplest terms. So write it down. Generally a ratio is expressed in lowest terms. Generally a ratio is expressed in lowest terms. For example, 16:20 will be written as 4:5. 16:20 will be written as 4:5. 16:20 will be written as 4:5. ठीक है. Next example. Ratio of 2 meter and 150 centimeter. Ratio of 2 meter and 150 centimeter. अब एक नॉर्मल बच्चा जिसको ज्यादा मैथ्स का ज्ञान नहीं है, एकदम भी ज्ञान नहीं है, हमें तो एकदम एकदम भिखारी टाइप का है मैथ्स में, कुछ पता ही नहीं है, जो भीख दे तो ले लेगा, ठीक है. तो 2 मीटर और 150 सेंटीमीटर उसको पता है, क्या पता है, वो जब ट्यूशन गया ना तो ये इतना बार सुना है कि यूनिट हैज टू बी सेम. और वो क्या लिखकर आ गया, डेटा इन एडिक्वेट या रेशियो कैन नॉट बी एक्सप्रेस सिंस द यूनिट इज नॉट सेम. बट हम लोग क्या है, भिखारी नहीं है, हम लोग मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, जिसको थोड़ा बहुत ज्ञान है क्या कि मीटर एंड सेंटीमीटर आर वॉट, मीटर एंड सेंटीमीटर आर वॉट, दे आर यूनिट्स ऑफ लेंथ एंड इट इज पॉसिबल टू कन्वर्ट मीटर इन टू वॉट, सेंटीमीटर. सो वॉट वी आर गोइंग टू राइट आउट हेयर इज 200:150, 4:3. ठीक है. टेक अनदर एग्जाम्पल. ठीक है. रेशियो ऑफ 6 feet एंड 140 kg. रेशियो ऑफ 6 feet एंड 140 kg. नाउ सी, फीट एंड kg आर टोटली डिफरेंट थिंग.
केजी इज अ यूनिट ऑफ मास एंड फीट इज अ यूनिट ऑफ हाइट. डू यू गेट माई पॉइंट? सो रेशियो कैनॉट बी एक्सप्रेस्ड. आंसर क्या लिखेंगे हम लोग? रेशियो कैनॉट बी एक्सप्रेस्ड. रेशियो कैनॉट बी एक्सप्रेस्ड. ठीक है, बहुत बार क्वेश्चन क्या करता है, सिंपल क्वेश्चन ही देगा बट थोड़ा घुमा के देगा. कैसे देगा? लिखो एग्जाम्पल. द कॉन्सिक्वेंट एंड एंटीसीडेंट ऑफ अ रेशियो, द कॉन्सिक्वेंट एंड एंटीसीडेंट ऑफ अ रेशियो आर द कॉन्सिक्वेंट एंड एंटीसीडेंट ऑफ अ रेशियो, द कॉन्सिक्वेंट एंड एंटीसीडेंट ऑफ अ रेशियो आर बी स्क्वायर एंड ए स्क्वायर रेस्पेक्टिवली. बी स्क्वायर एंड ए स्क्वायर रेस्पेक्टिवली. बी स्क्वायर एंड ए स्क्वायर रेस्पेक्टिवली. फाइंड द रेशियो. फाइंड द रेशियो. ठीक है, अब देखो यहां पर भी रटने का तरीका होता है. पहले वाला जो आया पहले रहेगा, बाद वाला जो आया वो बाद में रहेगा. हाँ, तो एक लेमैन बच्चा जिसको ये रट के गया एग्जाम में कि भाई पहला वाला तो ऊपर रहेगा, दूसरा वाला नीचे रहेगा या फिर बाद में रहेगा, तो वो आंसर क्या लिख करके आ जाएगा? बी स्क्वायर इज टू ए स्क्वायर. जबकि उसका आंसर तो गलत हो जाएगा, क्योंकि कॉन्सिक्वेंट का मतलब क्या होता है? जो बाद में आता है. और एंटीसीडेंट का मतलब क्या होता है? जो पहले आता है. तो इसका एक्चुअल राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए स्क्वायर इज टू बी स्क्वायर. ए स्क्वायर इज टू बी स्क्वायर. और भी होशियार बच्चे हैं हमारे पास इस देश में. एवरी चाइल्ड इज स्पेशल, इसलिए पिक्चर बना था तारे जमीन पर. वो बच्चा क्या करता है? ठीक है, स्क्वायर स्क्वायर कैंसिल, आंसर इज टू बी. मैंने अभी तक आपको लॉज ऑफ इंडिसेस सिखाया है क्या? तो अप्लाई मत करो अपना ब्रेन, आप सिर्फ रेशियो पे फोकस करो ना. समझ में आ रहा है आपको? इसका आंसर क्या होगा? ए स्क्वायर इज टू बी स्क्वायर. इसका आंसर क्या होगा? ए स्क्वायर इज टू बी स्क्वायर. ठीक है, अब एक जमीन है. क्या है? एक जमीन है. ठीक है, दो भाई के बीच में बंटवारा हुआ. बंटवारा ऐसा हुआ कि छोटे वाले को मिलेगा 4, बड़े वाले को मिलेगा 3. तो रेशियो क्या हो गया? 3:4. अगर बड़ा भाई इसको छोटा भाई करेंगे, बड़ा इसको छोटा करेंगे, तो रेशियो क्या हो गया? 3:4. ठीक है, बड़ा वाला ना बहुत चालू था. ठीक है, और छोटा वाला क्या था? अनपढ़ था लेकिन भोला था वो. तो क्या समझाया गया उसको पता है? यार देख, पापा तो वसीयत में लिख कर गए हैं, या दादाजी तो वसीयत में लिख कर गए हैं 3:4. ठीक है, अब वो क्या कर रहा है? 4:3 में साइन करवा रहा है. वो क्या कर रहा है? 4:3 में साइन करवा रहा है. और उसको बेवकूफ कैसे बनाता है? जैसे मिस्टर एंड मिसेस खिलाड़ी में वो जब बकरी बेच रहा था उसको बेवकूफ बनाया गया कि बेटा अप्रैल के बाद क्या आता है? बोलेगा मई. जून के पहले क्या आता है? मई. और तू बकरी है मैं बकरी, में बकरी कौन? बोलेगा मैं. तो यहां पर उसने क्या बोला? 3+4 क्या होता है? 7. बेटा यहां पे 4+3 क्या होता है? 7. हिसाब बराबर, तो टेंशन क्यों ले रहा है? साइन कर. उसने साइन कर दिया. बट आपको समझना पड़ेगा ऑर्डर ऑफ द टर्म्स ऑफ द रेशियो इज वेरी इंपॉर्टेंट. ऑर्डर ऑफ द टर्म्स ऑफ द रेशियो इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल से हम ये समझ रहे हैं कि 3:4 एंड 4:3 इज नॉट सेम. मे बी द टोटल एलोकेशन, मतलब जो ग्रुप बनेगा, ग्रुप विल बी सेम 3:7 4:7, बट जाएगा किसको वो मैटर करता है. ठीक है, तो लिखो ऑर्डर ऑफ द टर्म्स ऑफ द रेशियो इज इंपॉर्टेंट. ऑर्डर ऑफ द टर्म्स ऑफ द रेशियो इज इंपॉर्टेंट. ऑर्डर ऑफ द टर्म्स ऑफ द रेशियो इज इंपॉर्टेंट. ऑर्डर ऑफ द टर्म्स ऑफ द रेशियो इज इंपॉर्टेंट. ऑर्डर ऑफ द रेशियो, ऑर्डर ऑफ द टर्म्स ऑफ द रेशियो इज इंपॉर्टेंट. ऑर्डर ऑफ द टर्म्स ऑफ द रेशियो इज इंपॉर्टेंट. फॉर एग्जाम्पल 5:6 इज नॉट सेम एज 6:5. 5:6 इज नॉट सेम एज 6:5. 5:6 इज नॉट सेम एज
सिक्स इज टू फाइव, फाइव इज टू सिक्स इज नॉट सेम एज सिक्स इज टू फाइव। क्लियर हो रहा है यहां तक? चलिए एक बार हम लोग स्टार्टिंग से रिवाइज करते हैं। व्हाट इज रेशियो? तो रेशियो इज द कंपैरिजन बिटवीन सिमिलर नेचर ऑफ क्वांटिटीज हैविंग सेम यूनिट्स। ठीक है, जनरली इट इज एक्सप्रेस एज एक्स इज टू वाई, वी रीड इज एज एक्स इज टू वाई एंड वी कैन ऑल्सो एक्सप्रेस इट एज एक्स बाई वाई और एक्स टू वाई। क्लियर, एक्स इज द फर्स्ट टर्म विच इज ऑल्सो नोन एज एंटीसीडेंट, वाई इज द सेकेंड टर्म विच इज ऑल्सो नोन एज द कॉन्सिक्वेंट। तो जनरली रेशियो इज एक्सप्रेस इन द फॉर्म ऑफ एंटीसीडेंट इज टू कॉन्सिक्वेंट। क्लियर, देन इफ ए इज मोर देन बी देन इट इज रेशियो ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी, इफ ए इज लेस देन बी देन इट इज रेशियो ऑफ लेसर इनइक्वालिटी, इफ ए इज इक्वल टू बी देन इट इज रेशियो ऑफ इक्वालिटी। द नेक्स्ट, रेशियो इज एक्सप्रेस जनरली इन लोएस्ट टर्म्स एंड अगेन ऑर्डर ऑफ द टर्म्स ऑफ द रेशियो इज इंपॉर्टेंट। क्लियर, नाउ वी विल मूव ऑन टू टाइप्स ऑफ रेशियो, वेरी इंपॉर्टेंट टाइप्स ऑफ रेशियो। एज इन फॉर एग्जाम्पल ए इज टू बी, दिस इज द गिवन रेशियो, ए इज टू बी इज द गिवन रेशियो। दे कैन आस्क मी फाइव पर्टिकुलर थिंग्स अबाउट दिस रेशियो। आपको कोई भी एक रेशियो दे देगा और बोलेगा फाइंड आउट दिस, इफ ए इज टू बी इज द, इफ ए इज टू बी इज द गिवन रेशियो, तो मेरे को इसका डुप्लीकेट निकाल के दिखाओ। जनरली बच्चे क्या होते हैं, रट लेते हैं स्क्वायर, जनरली बच्चे क्या होते हैं रट लेते हैं स्क्वायर, बट अभी आपको रटना नहीं है, खाली पहले आप टाइप्स लिखो। पहला वाला क्या है, डुप्लीकेट, फिर होता है ट्रिप्लीकेट, फिर होता है सब डुप्लीकेट, फिर आता है सब ट्रिप्लीकेट, लास्ट में हम बोल सकते हैं इनवर्स। ये जो महागठबंधन है रेशियोस का, इसके पीछे एक महान आदमी का हाथ है, वो महान आदमी का नाम है कंपाउंड रेशियो। अगर मैं आपको ये पांचों समझाना चाहता हूं तो मेरे को पहले आपको वो समझाना पड़ेगा कि कंपाउंड रेशियो क्या होता है। तो पहले आप टाइप्स को इस तरह से लिख लीजिए, फिर चार पांच लाइन का स्पेस छोड़ दीजिए आप, फिर आप लिखेंगे कंपाउंड रेशियो। मैं यहां पे शॉर्ट में लिख रहा हूं सी आर, आई गेस कंपाउंड का स्पेलिंग आपको आता होगा, नहीं तो चैप्टर फोर खोल के कंपाउंड एड्रेस से कंपाउंड वाला स्पेलिंग देख लीजिए। कंपाउंड रेशियो, कंपाउंड रेशियो का मतलब एक सिंपल आदमी को समझाना है तो भाई प्रोडक्ट ऑफ रेशियोज, प्रोडक्ट ऑफ रेशियोज, प्रोडक्ट ऑफ रेशियोज। मैं इसको और भी कॉम्प्लेक्स तरीके से समझा सकता हूं, प्रोडक्ट ऑफ ऑल द फर्स्ट टर्म डिवाइड बाय प्रोडक्ट ऑफ ऑल द सेकेंड टर्म। सो मेरे को उससे फर्क ही नहीं पड़ता क्या। इन शॉर्ट जो भी रेशियो दिया रहेगा उसको अगर आप मल्टीप्लाई कर दोगे तो वो क्या बन जाएगा, कंपाउंड रेशियो। तो से फॉर एग्जाम्पल फाइंड आउट कंपाउंड रेशियो ऑफ टू इज टू थ्री एंड फोर इज टू सेवन, फाइंड आउट कंपाउंड रेशियो ऑफ टू इज टू थ्री एंड फोर इज टू सेवन। तो मेरा आंसर क्या होगा, टू बाई थ्री इंटू फोर बाई सेवन, है ना, एट बाई 21. So what do we understand with this compound ratio is simply the product of the ratios. Now if I mark ये दोनों मेरे क्या थे, first term थे, तो product of all the first term divided by or is to product of all the second term. So compound ratio का मतलब clear हो गया, that it is product of the ratios. Sir ratios word क्यों use किया, क्योंकि एक रेशियो का तो प्रोडक्ट नहीं निकल सकता, प्रोडक्ट होने के लिए मिनिमम दो रेशियो चाहिए मेरे को। ठीक है, तो सर आप डुप्लीकेट रेशियो का मतलब समझाइए, बाकी का मतलब हम लोग खुद ही समझ लेंगे। डुप्लीकेट का डेफिनेशन बोलता है कि अ रेशियो कंपाउंडेड विथ इटसेल्फ, अ रेशियो कंपाउंडेड विथ इटसेल्फ, मतलब मैं अपने आप से मल्टीप्लाई कर रहा हूं अपने आप को। तो a बाई बी था इंटू ए बाई बी, बताओ क्या आ गया, ए स्क्वायर इज टू बी स्क्वायर। तो वो सिंप्लीफिकेशन ट्रिक है याद रखने के लिए कि डुप्लीकेट का मतलब होता है स्क्वायर कर दो। तो
तो ट्रिप्लीकेट का डेफिनेशन क्या बोलेगा? अ रेशियो कंपाउंडेड विथ इटसेल्फ ट्वाइस, अ रेशियो कंपाउंडेड विथ इटसेल्फ ट्वाइस। तो अब मेरे को कॉन्सेप्ट का क्लैरिटी हुआ ना। कल को मान लो हमको कोई भी पूछता है कि बताना भाई वहां गया था रट के आया होगा, कुछ नया थोड़ी सीखा होगा, तो आप उनको बता तो पाएंगे ना कि नहीं हम रटे नहीं है, हमने डुप्लीकेट का मतलब समझा है। इट इज अ रेशियो कंपाउंडेड विथ इटसेल्फ, और ट्रिप्लीकेट का मतलब क्या होता है? इट इज कंपाउंडेड विथ इटसेल्फ ट्वाइस। तो अब जब कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, आपका कॉन्सेप्शन बन चुका है, तब डुप्लीकेट का मतलब क्या होता है? स्क्वायर। ट्रिप्लीकेट का मतलब क्यूब। सब डुप्लीकेट का मतलब रूट। सब ट्रिप्लीकेट का मतलब क्यूब रूट। तो इसका आंसर क्या आता? ए क्यूब इज टू बी क्यूब, इसका रूट ए इज टू रूट बी, इसका क्यूब रूट ए इज टू क्यूब रूट बी। सर इनवर्स, इनवर्स का मतलब क्या हो गया सर? जब एंटीसीडेंट एंड कॉन्सिक्वेंट अपने आप में अदला बदली खेलेंगे उसको बोला जाता है इनवर्स। मतलब रेसिप्रोकल ऑफ ओरिजिनल रेशियो इज इनवर्स। तो रेसिप्रोकल दैट इज बी इज टू ए, रेसिप्रोकल दैट इज बी इज टू ए, रेसिप्रोकल दैट इज बी इज टू ए। यहां तक क्लियर आपको? ठीक है, हटाऊ मैं इसको? ठीक है। अब एक होता है कमेंसुरेबल रेशियो, एक होता है इनकमेंसुरेबल रेशियो। कमेंसुरेबल रेशियो होता है, एक होता है इनकमेंसुरेबल रेशियो। यहां पर इसको बोला जाता है रेशियो ऑफ इंटीजर्स, फॉर एग्जाम्पल 5:3, इसको बोला जाता है रेशियो ऑफ इंटीजर्स। और यहां पर यह होता है रेशियो ऑफ नॉन इंटीजर्स, सर्ड्स फॉर एग्जाम्पल √3:√2, √3:√2, √3:√2। क्लियर हो रहा है ये चीज आपको? अभी तक कोई भी दिक्कत, कोई भी इसमें पूछना आपको डाउट वगैरह कुछ भी? देखिए अगर आपका बेस स्ट्रांग रहेगा ना, उस हिसाब से प्रोसीड करेंगे कि आपको आगे जाके दिक्कत नहीं हो। तो मैथ्स में फाउंडेशन बेस इज वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, तो अपने अब देखेंगे कुछ कुछ टाइप का रेशियोज कैसे सॉल्व होता है। से फॉर एग्जाम्पल दिया हुआ 2:1:3:7:1:3, बताइए इसका रेशियो आप कैसे निकालेंगे। फर्दर दिस इज मिक्स्ड फ्रैक्शन, इसको पहले हम नॉर्मल फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे, कोई शर्म वाला बात नहीं है। सीखिए 2:1:3 को कैसे सॉल्व किया जाता है। डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई किया जाता है कोशेंट से, प्लस करते हैं न्यूमरेटर से, तो ये बन जाएगा 3:2+1/3, तो दिस विल बिकम 7/3, और 7:1:3 क्या बन जाएगा? 3:7+1/3 दैट इज 22/3। तो अल्टीमेटली इसको मैं क्या लिख सकता हूं? 7:3:22/3। नाउ ये इज टू का मतलब होता है डिवाइड, दिस रेसिप्रोकेट्स व्हाट, इसका फाइनली मतलब क्या है? डिवाइड। तो अगर हम 7:3 लिखेंगे तो द ऑपोजिट टर्म, मतलब दैट इज द कॉन्सिक्वेंट टर्म, विल गेट रेसिप्रोकल्ड। तो मेरा आंसर आ गया 7:3।
22. क्लियर है? नेक्स्ट एग्जाम्पल 3.6:4.8. तो डेसिमल में है तो हम क्या लिखेंगे, 36/10:48/10. तो 3:4 सॉल्व करके 3:4 हटाएं इसको. चलिए नेक्स्ट करिए, रेशियो बिटवीन 150 ग्राम एंड 2 kg. रेशियो बिटवीन 150 ग्राम एंड 2 kg, तो हम लोग क्या लिखेंगे, 150:2000, 3:40. नेक्स्ट, रेशियो बिटवीन 25 मिनट्स एंड 45 सेकेंड्स. रेशियो बिटवीन 25 मिनट्स एंड 45 सेकेंड्स. तो 25 मिनट्स 45 सेकेंड्स, दैट इज 25 × 60 = 1500 = 45. फिर किससे कैंसिल करना होगा अपने को, 15 से कैंसिल कर सकते हैं, 100:3. क्लियर है? कोई दिक्कत अभी यहां तक? आगे बढ़े. अब देखिए, स्पेशल स्पेशल कुछ कुछ प्रॉपर्टीज हम लोग को सीखना है या ट्रिक्स हम लोग को सीखना है, वो हम लोग सीखेंगे. मान लीजिए आपको a:b दिया रहता है 4:5 और b:c दिया रहता है आपको 5:6. फिर आपको बोलता है कि a:b:c निकालो. तो कितना आसान है ना, यहां B5 है, यहां B5 है, आसानी से हम लोग का आंसर निकल गया 4:5:6. तो बहुत आसान है क्योंकि यहां पर क्वांटिटी ऑफ B इज सेम, यहां पर क्वांटिटी ऑफ B इज सेम. दूसरा एग्जांपल देखिए, a:b दिया हुआ है 4:5, b:c दिया हुआ है 2:3. अब अगर हमको a:b:c निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे? हमको b का क्वांटिटी सेम करना होगा. हमको क्या करना पड़ेगा, b का क्वांटिटी सेम करना होगा. b का क्वांटिटी सेम करने के लिए पहला वाला रेशियो को हमको करना पड़ेगा (2:2) और दूसरा वाला रेशियो को हमको करना पड़ेगा (5:5). मतलब इधर वाला बी का वैल्यू से उधर इंटू करेंगे, उधर वाला बी का वैल्यू से इधर इंटू करेंगे. तो मेरा क्या आ गया, 8:10:15. 8:10:15. क्लियर है? लिख लो ब्रैकेट में, इधर वाला बी से उधर मल्टीप्लाई करेंगे, इधर वाला बी से उधर मल्टीप्लाई करेंगे कॉमा, उधर वाला बी से इधर मल्टीप्लाई करेंगे, इधर वाला बी से उधर मल्टीप्लाई करेंगे, उधर वाला बी से इधर मल्टीप्लाई करेंगे. ठीक है?
ये तो नॉर्मल बच्चे भी करते हैं। आप हमारे पास क्या सीखने आए? आप हमारे पास कुछ ऐसा सीखने आए हैं जो जो टोनी स्टार्क ने सिखाया हमें एवेंजर्स में, ठीक है? अभी एंड गेम का जमाना चल रहा है, तो लेट अस एंड इट इन अ स्टाइलिश वे। तो ए इज टू बी क्या है? 4:5। बी इज टू सी क्या है? 2:3, करेक्ट? आपको ये दो रेशियो को लिखना है, लेकिन पहला वाला रेशियो आप कहीं भी लिखिए, दूसरा वाला रेशियो ठीक उसके नीचे होगा, तनिक सरका के। पहला वाला हम क्या लिखे? 4:5 लिखे। अब दूसरा वाला जब हम इसके नीचे लिखेंगे, लेकिन तनिक सरका के लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे हम, ठीक है? अब क्या करना है आपको? ऐसे पहले मल्टीप्लाई करना है। पहला पहला देखिए, दोनों का पहला पहला पहले मल्टीप्लाई हो रहा है, फिर दूसरा पहला, और फिर दूसरा दूसरा। तो ये आपको ए का आंसर देगा, ये बी और ये सी। तो पहला पहला, दूसरा पहला, दूसरा दूसरा। पहला पहला दैट इज 4:2, 8। दूसरा पहला 5:2, 10। दूसरा दूसरा 5:3, 15। दिस इज द कॉन्सेप्ट। अगर ये कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में बैठ गया ना, तो आपसे भी यही बोलेंगे, आंट दे आंट दे, ये तो दो रेशियो का है, चार भी दे देगा तो हम निकाल देंगे। अब ये तो आपको ए इज टू बी और बी इज टू सी दो दिया ना, ऐसा चार लाइन से भी दे देगा तो भी आप निकाल दे, बिकॉज यू गॉट द कॉन्सेप्ट। इज पहले वन वन होगा, फिर पहला वाला वन को रिप्लेस करके टू लगाना है, फिर दूसरा वाला वन को रिप्लेस करके टू लगा देना है, ठीक है? तो विच एवर मेथड इज कन्वीनियंट टू यू, जो भी आपके दिमाग में घुस रहा है वो आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, ठीक है? डन। सर अगर ए इज टू बी 4:5 है, बी इज टू सी 2:3 है, और हमसे पूछा है फाइंड ए इज टू सी, तो यहां आपको लिखना है दिमाग की बत्ती जलाओ। आपको क्या है ना, कोई भी चीज सिखाते हैं नया नया रहता है, आप हर जगह उसी को यूज करते हैं, फिर वो मोनोटोनस हो जाता है, बोरिंग हो जाता है, उसका वैल्यू खत्म हो जाता है। आप पहले क्वेश्चन को समझो, क्या बोला है क्वेश्चन आपको, आप जो मैं अभी सिखाया मेथड वो आप यूज कर सकते हो, बट यहां पर निकालना है ए इज टू सी। तो आप टेक्निकली सोचो, ए इज टू सी को क्या आप ये लिख सकते हो, ए बाई बी इंटू बी बाई सी, आप लिख सकते हो ये? चलो आ गया आंसर, 4:5 × 2/3 दैट इज 8:15। तो जब भी कंटिन्यूअस फॉर्म में रेशियो दिया रहता है, ए इज टू बी, बी इज टू सी, सी इज टू डी, और फर्स्ट और लास्ट टर्म का रेशियो पूछता है, इसका मतलब दे आर आस्किंग फॉर कंपाउंड रेशियो। दे आर आस्किंग फॉर व्हाट? कंपाउंड रेशियो, ठीक है? चलिए देखते हैं आप ये कैसे करेंगे। ए इज टू बी दिया हुआ है 1:2, बी इज टू सी दिया हुआ है 2:3, और सी इज टू दिया दिया हुआ है 3:4। फाइंड नंबर वन ए इज टू बी इज टू सी इज टू डी, और नंबर टू डी इज टू ए। नंबर वन डी इज टू ए, एक बात बोले, ए इज टू बी इज टू सी इज टू डी, को कोई नहीं जीत पाएगा क्योंकि क्वांटिटी सेम है, तो मेरा आंसर आ गया 1:2, 2:3, 4। सर डी इज टू ए हमारा औकात के बाहर है, हमको तो ए इज टू डी सिखाया था, फर्स्ट और लास्ट है, तो लास्ट और फर्स्ट दे दिया है, तो क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं? क्या
क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, 1/a/d लिख सकते हैं, और a बाई डी का मतलब क्या हो गया, फर्स्ट एंड लास्ट, इसका मतलब कंपाउंड रेशियो ऑफ 1/2 × 2/3 × 3/4, तो 1/1/4 आ रहा है, तो आंसर हो जाएगा 4:1, आंसर हो जाएगा 4:1, आंसर हो जाएगा 4:1। d:a पूछा है ना, तो उसको 1/a/d लिख दो, ठीक है। अब बताइए आप, अब आएगा असली क्वेश्चन कि a:b दिया हुआ है मेरे को 2:3, b:c हमको दिया हुआ है 4:5, और c:d भी दिया हुआ है 1:2। निकालिए a:b:c:d। ठीक है, तो देखो a/b क्या है 2/3, b/c क्या है 4/5, c/d क्या है 1/2। जरूरी नहीं है जिंदगी में हमेशा ऊपर से नीचे जाना चाहिए, हम तो यही फॉलो किए, नीचे से ऊपर जाएंगे, पहले c को बराबर करेंगे फिर b का सोचेंगे, पहले × 5/5 और यहां × 1/1। अब यहां इंटू क्या करेंगे 4/4, यहां इंटू क्या करेंगे 3/3। अब जब यहां × 3/3 हुआ है तो यहां भी इंटू क्या होगा 3/3। तो ये क्या हो जाएगा 8/12, 12/15, 15/30, तो आंसर आ गया 8:12:15:30। मतलब अगर हम तुमको इसका ट्रिक समझाने लगेंगे ना, तुम एक बार में पकड़ लेगा, थोड़ा सा डिफरेंट होगा, ये वाला मल्टीप्लाई होगा सेकेंड रेशियो से, ये वाला मल्टीप्लाई होगा फर्स्ट रेशियो से, ये वाला मल्टीप्लाई होगा थर्ड रेशियो से। मतलब ऊपर वाला सेकेंड थर्ड दोनों से मल्टीप्लाई होगा, नीचे वाला का जो कॉन्सिक्वेंट है वो सिर्फ थर्ड से मल्टीप्लाई होगा। ये 3 और 5 दोनों नीचे मल्टीप्लाई होगा, 4 से ऊपर मल्टीप्लाई होगा। अब नीचे वाला का यह सोचो, ये 1:1 यहां आ गया, ठीक है, और फिर ये 4:4, मतलब ये और ये ऊपर, यहां पे क्या है ना, तुमको दिमाग, तुमको खाली इक्वल करना है, ये दिमाग लगाना है, अब कैसे भी करके इक्वल कर दो, पहले कोई भी एक फैक्टर को इक्वल करो फिर उसको लेकर आना। और हम तुमको बता रहे ना, हम एक मेथड सिखा रहे, वो तुमको वो सीख लो, बस काफी है। ये था ट्रेडिशनल मेथड जो हम लोग करते आए हैं, अब हम लोग सीखेंगे क्या, आज वो सीखेंगे हम लोग। क्या दिया हुआ था a:b 2:3, 4:5, 1:2, 2:3 लिखा, 4:5 लिखा, 1:2 लिखा। अब ट्रिक क्या होगा, पहला पहला पहला, दूसरा पहला पहला, दूसरा दूसरा पहला, दूसरा दूसरा दूसरा, तो पहला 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 का मतलब क्या हो गया, ये पहला पहला का मतलब ये हो गया, दैट इज 8,
दूसरा पहला पहला दूसरा पहला पहला 3 × 4 × 1, फिर दूसरा दूसरा पहला और एट द एंड दूसरा दूसरा दूसरा। पहले तीनों फर्स्ट टर्म को मल्टीप्लाई करेंगे, फिर सेकेंड टर्म इंटू फर्स्ट टर्म इंटू फर्स्ट टर्म, फिर सेकेंड इंटू सेकेंड इंटू फर्स्ट, फिर सेकेंड इंटू सेकेंड इंटू सेकेंड। क्लियर है ये चीज? तो मान लो चार रेशियो दे देगा तो क्या होगा, पहला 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 पहला, फिर दूसरा पहला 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 पहला, ऐसे करके वो आंसर निकल जाएगा। ठीक है, डन विद दिस। चलिए खुद से निकालिए। ए इज टू बी 2:3 दिया हुआ है, बी इज टू 3 5:7 दिया हुआ है। ये निकालिए ए इज टू बी इज टू 7। इतना टाइम लग गया तुम लोग को, कितना आएगा 10, 15 और 21। नेक्स्ट एक्स इज टू वाई दिया हुआ 7:9, वाई इज टू जेड दिया हुआ 5:4। फाइंड एक्स इज टू वाई इज टू जेड। क्या आएगा 35:45:36, 35:45:36। नेक्स्ट एम इज टू एन 6:7 दिया हुआ है और एन इज टू ओ 8:9 दिया हुआ है। फाइंड एम इज टू एन इज टू ओ। क्या 48, 56 और 63। क्लियर है? चलिए मैं 5 क्वेश्चन लिख रहा हूं, आप आंसर निकालिए उसका, बोलिएगा मत अभी। बताइए पहला वाला का आंसर क्या होगा? सबका आया 9:25, दूसरा वाला का 9:16, तीसरा वाला का 8:27, उसके बाद 4:5, उसके बाद 3:2, उसके बाद 5:6। ठीक है, चलिए इन सबका कंपाउंड रेशियो निकालिए। इन सब का कंपाउंड रेशियो निकालिए।
इन सब का कंपाउंड रेशियो निकालिए। देखो मैं बताओ क्या क्या रेशियो था। 9/25 इंटू 9/16 इंटू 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 5/6 तो 5/5 कैंसिल हो गया, 4/4 जा, 4/2 जा 8 गया, ये 2 हो जाएगा। क्या आंसर है? 81/50। हाँ ठीक है, होता है कभी कभी। तो 3/50 ठीक है ना। अब देखेंगे कि आपको ऐसा रेशियो निकालना पड़ेगा, रेशियो ऑफ फ्रैक्शन, रेशियो ऑफ फ्रैक्शन। स्टेप वन, फाइंड आउट एलसीएम ऑफ द डिनोमिनेटर। स्टेप वन, फाइंड आउट एलसीएम ऑफ द डिनोमिनेटर। तो 3, 4 और 6 का एलसीएम कितना होता है? 3, 4 और 6 का एलसीएम कितना होगा? 12। 3, 4 और 6 का एलसीएम क्या होगा? 12। स्टेप टू, मल्टीप्लाई द एलसीएम, मल्टीप्लाई द एलसीएम विथ ईच टर्म ऑफ द सीरीज। मल्टीप्लाई द एलसीएम विथ ईच टर्म ऑफ द सीरीज। ठीक है, तो 2/3 इंटू 12 इज टू 3/4 इंटू 12 इज टू 5/6 इंटू 12 इट विल बी 8:9:10। एट इज टू नाइन इज टू टेन ठीक है। और सपोज करो ऐसे दिया हुआ है, फाइंड ए इज टू बी इज टू सी, फाइंड ए इज टू बी इज टू सी। व्हाट हैबिट वी आर जनरली इनटू दैट वी विल टेक इट एज के, so A will become K, B 2K, C 3K. So A is to B is to C will be K is to 2K is to 3K. So answer will be 1:2:3. Answer will be 1:2:3. करेक्ट। तो हम लोग स्ट्रेट अवे एक टेक्निक क्या फॉलो कर सकते हैं कि एबीसी के जो नीचे वाला है वो उसका वैल्यूज है, कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यूज, डिनोमिनेटर ऑफ द वेरिएबल्स इज द कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यूज, डिनोमिनेटर ऑफ द वेरिएबल्स इज द कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यूज।
तो कल को मान लो ऐसा क्वेश्चन आता है ए बाई टू इक्वल्स टू बी बाई थ्री इक्वल्स टू सी बाई फोर, देन ए इज टू बी इज टू सी का आंसर क्या लिखेंगे हम लोग सीधा, टू इज टू थ्री इज टू फोर। ए इज टू बी इज टू सी का आंसर क्या लिखेंगे, टू इज टू थ्री इज टू फोर। ठीक है सर, मान लीजिए ऐसा आ गया 4a equals to 5b equals to 7c, अब क्या करेंगे, पहले a को लिखेंगे 1 by 4, b के नीचे लिखेंगे 1 by 5, c के नीचे में क्या लिखेंगे 1 by 7। अब ये वैल्यूज क्या है, ये लोग कॉरेस्पॉन्डिंग वैल्यूज है, तो मेरा a is to b is to c क्या आ जाएगा 1 by 4 is to 1 by 5 is to 1 by 7। अब 4, 5 और 7 का क्या निकालना हम लोग को, एलसीएम, स्टेप वन एलसीएम ऑफ 4, 5, 7 दैट इज 140। एलसीएम ऑफ 4, 5, 7 दैट इज 140। स्टेप टू में क्या करते हैं हम लोग, वी मल्टीप्लाई ईच टर्म विद दैट एलसीएम, वी मल्टीप्लाई ईच टर्म with that LCM, we are getting 35 is to 28 is to 20, 35 is to 28, 35 is to 28 is to 20, और हम होता तो मैं झमेला करता ही नहीं। इसको और सिंपल सा टेक्निक है, पहले लिख लो ये वाला चीज, फिर बता रहे हैं। हो गया, इसका बहुत सिंपल सा टेक्निक है। मान लो 1 बाई टू इज टू 1 बाई थ्री इज टू 1 बाई फोर दिया है ना, हाँ, तो जो टर्म तुम निकाल रहे हैं ना बाकी दोनों से मल्टीप्लाई कर दो, मतलब पहला वाला में 3 इंटू 4 कर दो, दूसरा वाला मैं 2 इंटू 4 कर दूं, फिर 2 इंटू 3 कर देना, समझा, ये निकाल रहा है ना तो बाकी दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, हो गया। एलसीएम तो 2, 3, 4 का है, और एलसीएम भाई ये फैक्टर करेंगे तो मेरा आंसर क्या आएगा, 12 ही तो आएगा, 2, 3, 4 का एलसीएम कितना होता है 12। अभी तुम सॉल्व करो इसको तो क्या आएगा, 12 इज टू 8 इज टू 6, कैंसिल होकर 6 इज टू 4 इज टू 3 आ गया आंसर। बोलने का मतलब क्या था कि 1 बाई ए इज टू 1 बाई बी इज टू 1 बाई सी क्या होता है, बी सी इज टू ए सी इज टू ए बी, ये सिखाना था मेरे को तुम लोग कि 1 बाई ए इज टू 1 बाई बी इज टू 1 बाई सी क्या होता है, बी सी इज टू ए सी इंटू ए बी। ठीक है आगे बढ़े। अब देखिए, अगर a इज टू b 3 इज टू 4 दिया हुआ है, a इज टू b अगर 3 इज टू 4 दिया हुआ है, जरूरत पड़ेगा तो हम a को 3x b को 4x भी लेंगे, या फिर a को 3 b को 4 भी ले सकते हैं। Since we are in the mode of solving MCQ, it is not required to show step by step each and every sum. अगर a is to b equals to 3 is to 4 है, तो जरूरत पड़ने पर इसको 3x 4x भी लेंगे, और अगर नहीं जरूरत पड़ा तो 2 is to 3 में भी काम, 3 और 4 लेके भी काम चला लेंगे। ठीक है, डन। Divide 100 in the ratio of x is to y. Divide 100 in the ratio of x is to y. तो first part का answer कैसे निकलता है? Value into first part by first part plus
सेकेंड पार्ट, इन शॉर्ट टोटल ऑफ द रेशियोज. दिस पर्टिकुलर पॉइंट इज डिनोटिंग टोटल ऑफ द टर्म्स ऑफ द रेशियो. टोटल ऑफ द टर्म्स ऑफ द रेशियो. चलिए आप लोग इंस्टीट्यूट का मैट निकालिए. इंस्टीट्यूट का मैट पे हम लोग रेशियो वाला चैप्टर डिस्कस करेंगे. इलस्ट्रेशन वन देख सकते हैं आप, 12:16. इंस्टीट्यूट का मैट में इलस्ट्रेशन वन 12:16. तो सर 12:16 क्या होता है? 3:4. इलस्ट्रेशन टू में यही समझाया हुआ है कि ऑर्डर ऑफ द टर्म्स ऑफ द रेशियो इज इंपॉर्टेंट. इलस्ट्रेशन थ्री में कि क्वांटिटी शुड बी सिमिलर इन नेचर. इलस्ट्रेशन फोर में 3 kg एंड 5 kg बोला है, सॉरी 150 ग्राम. इलस्ट्रेशन फोर हम लोग कर चुके हैं, एग्जाम्पल में सॉल्व कर चुके हैं. इलस्ट्रेशन फोर, इलस्ट्रेशन फाइव में 3 kg एंड 5 kg बोला है. इलस्ट्रेशन सिक्स इज इंपॉर्टेंट. क्या बोल रहा है देखो, विच रेशियो इज ग्रेटर, विच रेशियो इज ग्रेटर, 2:1/3:2, 3:1/3 एंड 3:6:4.8. इस दोनों में ग्रेटर कौन सा है? तो ये तो 7:10 आ रहा है. 7:10 का मतलब होता है 7/10. कैलकुलेटर में करो 0.7 आएगा. 2:1/3 एंड 3:1/3 को अगर आप सॉल्व करेंगे रेशियो में तो वो 7:10 आएगा. और 7/10 क्या होता है? 0.7. ऐसे वैल्यू निकाल के छोड़ना है. और इधर वाला क्या हो जा रहा है? 3:4. इसका मतलब 3/4 0.75 आ रहा है. सो दिस रेशियो इज ग्रेटर, दिस रेशियो इज ग्रेटर, दिस रेशियो इज ग्रेटर. ठीक है. नेक्स्ट इज इलस्ट्रेशन सेवन. नेक्स्ट इज इलस्ट्रेशन सेवन. एक लड़का का वजन था 56.7, उसने रेड्यूस किया 7:6 के रेशियो में. इसका मतलब दिस 7 रिप्रेजेंट्स 56:7, सॉरी दिस 7 रिप्रेजेंट्स 56.7. तो उसका नया वेट कैसे निकलेगा? उसका नया वेट कैसे निकलेगा? ओल्ड क्वांटिटी बाय ओल्ड रेशियो इनटू न्यू रेशियो. ओल्ड क्वांटिटी मतलब ओल्ड क्वांटिटी का वैल्यू 56.7, इट इज रिप्रेजेंटिंग व्हाट? 7 इनटू न्यू इज 6. कितना आ रहा है? 48.6 kg. देखो जिसको समझने में दिक्कत हो रहा है ना, वो क्या लेगा? ओल्ड वेट को 7x लेगा, न्यू वेट को 6x लेगा. तो अकॉर्डिंग टू प्रॉब्लम हम क्या करेंगे? 7x इक्वल्स टू 56.7 करेंगे. तो यहां से मेरा x का आंसर आ जाएगा 8.1. यहां पे x को प्लेस कर देंगे तो मेरा नया वाला का आंसर आ जाएगा. ठीक है ना. चलिए एग्जांपल वन देखते हैं.
एग्जाम्पल वन में क्या बोला है, 1/3 = 1/8 = 1/6, क्या लिखेंगे, 48:18:24, क्या किया हम लोग, BC = AC = AB, अब ये कट रहा है क्या 6 से, है ना, 8:3:4 आ गया आंसर। नेक्स्ट, द रेशियो ऑफ द नंबर ऑफ बॉयज टू द नंबर ऑफ गर्ल्स इन अ स्कूल ऑफ 720 स्टूडेंट्स इज 3:5, तो 720 जन का रेशियो में बॉयज और गर्ल्स, तो बॉयज है 3/8 × 720, गर्ल्स है 5/8 × 720, 270 और 450, राइट। है ना, पक्का, तो प्लस 18 करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, 468। बोलो, प्लस 18 करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, 468 आ जाएगा। हाँ, अब नंबर ऑफ बॉयज नहीं पता, पता है वही तो निकालना है, तो x by girls is equals to 2 by 3, बिकॉज क्या, न्यू बॉयज इज टू न्यू गर्ल क्या दिया है, 2:3 दिया है ना, तो इससे मेरा x का आंसर निकल जाएगा, इससे मेरा x का आंसर निकल जाएगा, कितना आ रहा है x का आंसर, कितना आ रहा है, 312 आ रहा है, तो दिस इज द न्यू बॉयज एंड ओल्ड इज कितना, 270, तो न्यू बॉयज 312 - 270 42। नेक्स्ट, कंटिन्यूड रेशियो ऑफ 200, 400 और 600, तो क्या होगा, 200:400:600, दैट इज 2:4:6, दैट इज 1:2:3। कंटिन्यूड रेशियो ऑफ 200, 400 और 600 पूछा है, कंटिन्यूड रेशियो ऑफ 200, 400 और 600 पूछा है, दैट इज 2:4:6 और 1:2:3। क्लियर, पक्का, कोई मुसीबत। द मंथली इनकम ऑफ 2% आर इन द रेशियो 4:5 एंड देयर मंथली एक्सपेंडिचर आर इन द रेशियो 7:9। तो यहां पर दो वेरिएबल का सम है, एक आपका इनकम आ गया, एक आपका एक्सपेंस आ गया। आगे पढ़ते क्या बोल रहा है, इफ ईच सेव्स, इसका मतलब इनकम माइनस एक्सपेंस इज इक्वल टू सेविंग्स, तो अगर 4x मेरा इनकम है तो 7y मेरा खर्चा है, अगर 5x मेरा इनकम है तो 9y मेरा खर्चा है, और दोनों ही बचा रहा है 50-50 रुपया, तो मेरा पहला इक्वेशन क्या बन गया, 4x - 7y = 50, दिस इज इक्वेशन वन, एंड 5x - 9y = 50, दिस इज माई इक्वेशन टू। अब मेरे को प्रॉब्लम हो रहा है इस चीज में कि हमको निकालना क्या है, पूछा है तुमसे फाइंड देयर मंथली इनकम, बेटा एकदम ध्यान से, मंथली इनकम मतलब x निकालना है तो y को एलिमिनेट करना है, ठीक है, इंटू नाइन इंटू सेवन
इंटू नाइन इंटू सेवन, समझ गया क्यों? तो ये मेरा क्या आ जाएगा, 36x माइनस 63y इज इक्वल्स टू 450, और ये मेरा आ जाएगा 35x माइनस 45y ना 63y होगा, सॉरी 63y इज इक्वल्स टू 350, तो माइनस प्लस माइनस मेरा एक्स का आंसर आ जा रहा है 100, मेरा एक्स का आंसर आ जा रहा है 100, मेरा एक्स का आंसर आ जा रहा है 100, देयरफॉर मंथली इनकम आर 400 एंड 500, देयरफॉर मंथली इनकम आर 400 एंड 500, देयरफॉर मंथली इनकम आर 400 एंड 500, ठीक है, देयरफॉर मंथली इनकम आर 400 एंड 500, क्लियर है यहां तक? नेक्स्ट, द रेशियो ऑफ द प्राइसेस ऑफ टू हाउसेज वॉज 16:23, टू ईयर्स लेटर व्हेन द प्राइस ऑफ द फर्स्ट इंक्रीज बाई 10%, द सेकेंड वॉज 477 इंक्रीज किया, द रेशियो ऑफ द प्राइसेस इज 11:20, फाइंड द ओरिजिनल प्राइस। ओके, तो ओरिजिनल प्राइस को 16x और 20x ले लो, 23 सॉरी 16x और 23x ले लो, ये हो गया प्लस 10%, दैट इज 17.6x, यहां प्लस 477 हुआ है, तो नया रेशियो क्या हो गया, 11:20। तो हम अकॉर्डिंग टू प्रॉब्लम क्या लिख सकते हैं, 17.6x by 23x plus 477 is equals to 11 by 20, is equals to 11 by 20. नेक्स्ट स्टेप में क्या मल्टीप्लाई करेंगे, 352x is equals to 253x plus 5247 or 99x is equals to 5247, तो x का आंसर आएगा 53, x is coming to 53, तो प्राइजेस ऑफ हाउसेस फर्स्ट वाला का 16:53, सेकेंड वाला का 23:53, क्या क्या आंसर आ रहा है, रुपीज 848 एंड रुपीज 1219, रुपीज 848 एंड रुपीज 1219, रुपीज 848 एंड रुपीज 1219. नेक्स्ट क्वेश्चन, फाइंड इन व्हाट रेशियो विल द टोटल वेजेस ऑफ द वर्कर ऑफ अ फैक्ट्री बी इंक्रीज्ड और डिक्रीज्ड इफ देयर इज अ रिडक्शन इन द नंबर ऑफ वर्कर्स इन द रेशियो 15:11 एंड एन इंक्रीमेंट इन देयर वेजेस इन द रेशियो 22:25. एक चीज मेरे को बताइए, यहां पर क्या पूछा है, वेजेस का इंक्रीमेंट हुआ या रिडक्शन पूछा, यही तो, ये जो इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट पूछा है दिस इज इन रेस्पेक्ट टू टोटल वेजेस,
और टोटल वेजेस का फॉर्मूला क्या होता है, नंबर ऑफ वर्कर्स इनटू वेज रेट पर वर्कर, तो वर्कर हो गया है 15:11 और वेजेस हो गया है 22:25, तो टोटल का मतलब क्या होता है, कंपाउंड रेशियो। पहले मिलता था 330, अब मिलता है 275, 275। पहले 15 वर्कर थे तो 22 करके मिल रहा था 330, अभी 11 वर्कर हो गए तो 25 करके मिल रहा है 275। तो रेशियो हैज, रेशियो मतलब वेजेस हैज डिक्रीज्ड इन द रेशियो ऑफ 6:5। तो इस सम का ट्रिक क्या है, कंपाउंड रेशियो। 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 ठीक है, कोई दिक्कत? चलिए, एक्सरसाइज 1A। द इनवर्स रेशियो ऑफ 11:15, आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए 15:11। आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए 15:11। क्वेश्चन नंबर टू, द रेशियो ऑफ टू क्वांटिटीज इज 3:4, इफ द एंटीसीडेंट इज 15 द कॉन्सिक्वेंट इज, अगर एंटीसीडेंट 15 है तो एंटीसीडेंट 3 भी है। ऑप्शन डी, 15 रिप्रेजेंट्स 3 ना, तो 4 क्या रिप्रेजेंट करेगा। द रेशियो ऑफ क्वांटिटीज इज 5:7, द कॉन्सिक्वेंट ऑफ द इनवर्स इज 5। ठीक है, तो 5:7 का इनवर्स विल बी 7:5। सही बोला है कि इसका कॉन्सिक्वेंट क्या है, 5 है, तो इसका एंटीसीडेंट क्या हो जाएगा, 7। एंटीसीडेंट विल बी 7, एंटीसीडेंट विल बी 7। डन। नंबर फोर, द रेशियो कंपाउंडेड ऑफ 2:3, 9:4, 5:6 एंड 8:10। तो 2/3 इंटू 9/4 इंटू 5/6 इंटू 8/10। सॉल्व करिए, 1:1 आ रहा है, सॉल्व करेंगे तो 1:1 आ रहा है, दैट इज ऑप्शन ए, दैट इज ऑप्शन ए। उसके बाद डुप्लीकेट रेशियो ऑफ 3:4, इसका मतलब 3² 4² 9:16। सब डुप्लीकेट रेशियो ऑफ 25:36, क्या आंसर आएगा, 5:6, दैट इज ऑप्शन डी, दैट इज ऑप्शन डी। ट्रिप्लीकेट रेशियो ऑफ 2:3, तो 8:27, ऑप्शन ए। एट वाला बहुत सिंपल है, इसी का सब ट्रिप्लीकेट पूछ लिया, तो आंसर क्या आएगा, 2:3, ऑप्शन सी।
द रेशियो कंपाउंडेड ऑफ 4:9 एंड डुप्लीकेट ऑफ 3:4. तो पहला वाला तो 4:9 ही लिखना, दूसरा वाला को क्या लिखेगा 9:16, दूसरा वाला को क्या लिखेगा 9:16, 9:16. क्वेश्चन नंबर 10. यहां पर एक कॉमा देंगे आप लोग, 2:3 के बाद कॉमा लगेगा, ये कॉमा मिसिंग है क्वेश्चन में. द रेशियो कंपाउंडेड ऑफ 4:9 कॉमा द डुप्लीकेट रेशियो ऑफ 3:4 कॉमा द ट्रिप्लीकेट रेशियो ऑफ 2:3 कॉमा एंड 9:7. ठीक है, वो कॉमा मिसिंग मत करिएगा आप लोग. तो 4:9 इंटू 9:16 इंटू 8:27 इंटू 9:7 इज वेरी क्रूशियल थिंग. कितना आ रहा है? 2:21. That is option C. चलिए 11 वाला ट्राई करिए. कितना है 11 वाला? 1:120. दैट इज ऑप्शन डी, नन ऑफ दीज. 1:120. दैट इज ऑप्शन डी, नन ऑफ दीज. दैट इज ऑप्शन डी, नन ऑफ दीज. क्वेश्चन नंबर 12. a:b का वैल्यू दिया हुआ 3:4. देन फाइंड द वैल्यू ऑफ 2a+3b=3a+4b. मैंने पहले ही कहा था ना आपको, कहीं कहीं पर हम लोग क्या यूज करेंगे, 2x 3x, और कहीं कहीं पर 2 3 यूज करेंगे. तो ये ऐसा सम्स है जहां पर a को 3 b को 4 पुट करके आंसर निकालिए. चलिए टेक a एज 3 एंड b एज 4. टेक ए एज 3 एंड बी एज 4. टेक ए एज 3 एंड बी एज 4. कितना आ रहा बताइए? वेरी गुड, 18:25. दैट इज ऑप्शन डी. चलिए क्वेश्चन नंबर 13 करते हैं हम लोग. टू नंबर्स आर इन द रेशियो 2:3. तो हम लोग उसको क्या मान लेंगे, 2x एंड 3x. अब इसमें से क्या सप्रैक्ट कर रहा है, 4. तो रेशियो क्या बन जा रहा है, 3:5. इसमें से अगर 4 सप्रैक्ट करेगा तो रेशियो क्या बन जा रहा है, 3:5.
तो लेट अस सी, 10x माइनस 20 इज इक्वल्स टू 9x माइनस 12 और x इज इक्वल्स टू 8, क्रॉस मल्टीप्लाई करके मेरा आ रहा था 10x माइनस 20 इज इक्वल्स टू 9x माइनस 12 और x इज इक्वल्स टू 8, देयरफॉर नंबर्स आर 16 एंड 24, देयरफॉर द नंबर्स आर 16 एंड 24, therefore the numbers are 16 and 24, clear? Next up is, the angles of a triangle are in the ratio 2:7:11, ठीक है, सबसे पहला बात कि कोई भी ट्राइंगल का जो भी एंगल होता है दैट इज इक्वल्स टू 180 डिग्री, ठीक है, तो इसका फर्स्ट एंगल में 2 आएगा, सेकेंड एंगल में 7 का पार्ट आएगा और थर्ड एंगल में 11 का पार्ट आएगा, तो 2 प्लस 7 प्लस 11 इज 20, तो 2 बाई 20 इंटू 180 डिग्री, 7 by 20 into 180 degree. ठीक है ना? क्लियर है? तो ऑप्शन कौन सा हो रहा है? ऑप्शन सी, ऑप्शन सी. नेक्स्ट, 324 रुपया को बांटना है एक्स और वाई में इन द रेशियो ऑफ 11:7. ओके, बांटेंगे ना भाई हम, तो ये 198 आ जाएगा और ये 106 आ जाएगा, है ना, 126. ऑप्शन मैच ही नहीं कर रहा है, तो डी. जब नहीं समझ में आए कौन सा पार्टी को वोट करना है तो नोटा, नन ऑफ द अबव. ये कौन सा नंबर क्वेश्चन था? 15 हो गया, कोई बात नहीं, चलिए 16 करते हैं. हम क्या बोले थे? सिमिलर नेचर एंड सेम यूनिट. अरे भैया, तुम 80 रुपए कमाते हो 7 घंटा में और हम 90 रुपए कमाते हैं 12 घंटा में, काय बात का कंपैरिजन? कंपैरिजन करना हो तो आओ पर आवर बेसिस में. तो दिस शुड बी द रेशियो 80:7, 80 by 7 is to 90 by 12. Because the question says, Anand earns rupees 80 in 7 hours and Pramod earns 90 in 12 hours. 960:630. 32:21. क्लियर? नेक्स्ट नंबर 17, द रेशियो ऑफ टू नंबर्स इज 7:10 एंड द डिफरेंस इज 105. माई गॉड, लेट द नंबर्स बी 7x एंड 10x.
अकॉर्डिंग टू प्रॉब्लम 10x माइनस 7x इक्वल्स 205 और x इक्वल्स 205 बाय 3 दैट इज 35. सो द नंबर्स आर 245 एंड 350. सो द नंबर्स आर 245 एंड 350. सो द नंबर्स आर 245 एंड 350. दैट इज ऑप्शन सी. दैट इज ऑप्शन सी. ठीक है, चलिए 18 नंबर में आते हैं. पी क्यू आर द थ्री सिटीज. द रेशियो ऑफ एवरेज टेम्परेचर बिटवीन पी एंड क्यू. पी बाई क्यू दिया हुआ है 11/12 एंड पी बाई आर दिया हुआ है 9/8. द रेशियो ऑफ द एवरेज टेम्परेचर बिटवीन क्यू एंड आर. तो क्यू एंड आर को हम क्यू बाई पी इंटू पी बाई आर लिख सकते हैं. हमको तो क्यू बाई आर चाहिए, थोड़ा सा एडजस्टमेंट तो पॉसिबल हो ही सकता है ना. तो 12/11 इंटू 9/8 108:88. क्वेश्चन नंबर 19. एक्स को 3 वाई को 4 पुट कर दो. एक्स को 3 वाई को 4 पुट करो. चलो आंसर निकालो. एक्स को 3 वाई को 4 पुट कर दो. आंसर निकालो. एक्स को 3 y को 4 पुट करो. कितना आ रहा बताएगा बच्चा बाटी. बहुत सिंपल है. 3 स्क्वायर इंटू 4 प्लस 3 इंटू 4 का स्क्वायर बाय 3 का स्क्वायर प्लस 4 का स्क्वायर. यही तो पूछा है. 3 का क्यूब, सॉरी 4 का क्यूब. तो कितना है 9 × 4 = 36 प्लस 48 बाई 27 प्लस 64. तो ऊपर कितना आ रहा है 84 बाई 91. 12/13 12/13 12/13. अभी तक ना आपको एकदम भी हीट फील नहीं हुआ होगा. मक्खन माफिक जा रहा है चैप्टर. लेकिन इस चैप्टर का ब्रह्मास्त्र क्वेश्चन 20 और 21 नंबर ही है. मतलब अगर बोलते हैं किसी में थोड़ा दम है अगर इस चैप्टर के क्वेश्चन में तो वह 20 और 21 नंबर वाले चैप्टर में क्वेश्चन में. 20 नंबर में क्या बोला है. पी इज टू क्यू इज अ सब डुप्लीकेट रेशियो ऑफ दिस एंड दिस. पहला बात तो जिसका इंग्लिश खराब है उसको क्वेश्चन ही समझ में नहीं आएगा. तो बिफोर स्टडिंग मैथ्स ट्राई टू इंप्रूव योर बेसिक इंग्लिश. इफ पी इज टू क्यू इज द सब डुप्लीकेट ऑफ. इस वाक्य का अर्थ है पी इज टू क्यू इज द फाइनल आउटपुट ऑफ समथिंग. इसका मतलब मेरा लेफ्ट हैंड साइड में रहेगा रूट ओवर पी माइनस एक्स स्क्वायर by root over q minus x square is equals to p by q. Am I correct? This is the output. This is the output. ये मेरा output है. ये मेरा input है. You have to find out relation between input and output to get the solution correct. So squaring both the sides. Squaring both the sides.
सो वी विल गेट क्यू स्क्वायर इंटू पी माइनस एक्स स्क्वायर, पी स्क्वायर इंटू क्यू माइनस एक्स स्क्वायर, सिंपली मल्टीप्लाइंग ऑल द टर्म्स, क्यू स्क्वायर पी माइनस एक्स स्क्वायर क्यू स्क्वायर, पी स्क्वायर क्यू माइनस पी स्क्वायर एक्स स्क्वायर. आप देख सकते हैं क्वेश्चन में वैल्यू निकालने बोला है किसका, एक्स स्क्वायर का. इसका मतलब जहां जहां एक्स स्क्वायर वाला टर्म है उन सबको एक दिशा देनी होगी. जब ईशा के आगे डी लग जाए तो वो बन जाती है दिशा. डी फॉर डेडिकेशन. सो ईशा अगर आप थोड़ा डेडिकेशन लाएंगे तो आपको दिशा मिल जाएगी. ठीक है. सो इट विल बी पी स्क्वायर एक्स स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर क्यू स्क्वायर इज इक्वल्स टू पी स्क्वायर क्यू माइनस पी क्यू स्क्वायर. व्हेन आई एम टेकिंग आउट एक्स स्क्वायर कॉमन, पी क्यू कॉमन, सो एक्स स्क्वायर विल बी पी क्यू इंटू पी माइनस क्यू बाय पी माइनस क्यू इंटू पी प्लस क्यू. दिस गेट कैंसल्ड. सो द आंसर ऑफ एक्स स्क्वायर इज पी क्यू बाय पी प्लस क्यू. क्लियर है, मार्क कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट रीप्रैक्टिस. जो 21 समझ गया और 21 जो 20 समझ गया 21 स्टार्ट कर ही सकता है. क्या बोला 21 में कि 2s is to 3t, that is the output, is a duplicate ratio. मतलब ये 2s minus p का duplicate by 3t minus p का duplicate is 2s by 3t. तो so cross multiply करेंगे अगर अपने तो अंदर में आ रहा है 4s square minus 4ps plus p square. 2s से 9t स्क्वायर माइनस 6pt प्लस p स्क्वायर और 12s स्क्वायर t माइनस 12spt प्लस 3t p स्क्वायर इक्वल्स टू 18st स्क्वायर माइनस 12spt प्लस 2sp स्क्वायर. वी सी ओवर हेयर दैट ये वाला कैंसल हो जा रहा है और तीनों ऑप्शन में p को ही एक्सप्रेस किया गया किसी फॉर्म में. तो हम क्या करेंगे, जितना भी p स्क्वायर वाला टर्म है उसको हम एक तरफ लाने का कोशिश कर रहे हैं और बाकी को हम एक तरफा कर देंगे. तो पी स्क्वायर कॉमन लेंगे तो यहां पर आएगा 3t माइनस 2s, 6st कॉमन लेंगे तो आएगा 3t माइनस 2s, ये कैंसिल हो जाएगा तो मेरा आंसर आ जाएगा पी स्क्वायर इक्वल्स टू 6st. ये आंसर आ जाएगा मेरा पी स्क्वायर इक्वल्स टू 6st. पी स्क्वायर इक्वल्स टू 6st. पी स्क्वायर इक्वल्स टू 6st.
ठीक है, क्वेश्चन नंबर 22 में पी को 2 पकड़ेगा, क्यू को 3, एक्स को 4, वाई को 5, सब मिलके करो। ठीक है, कितना आंसर आया? ट्वेंटी टू का आंसर कितना आया? सेवेंटीन इज टू 28. द नंबर विच वेन सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम ईच ऑफ द टर्म्स ऑफ द रेशियो 19 इज टू 31 रिड्यूसेस टू 1 इज टू 4. तो 19 से क्या माइनस किया पता नहीं, 31 से क्या माइनस किया पता नहीं, रेशियो क्या हो गया 1 इज टू 4. देखा फर्क, देख रहा है कहां पर 19 ले रहे हैं, कहां 19x ले रहे हैं. तो 76 माइनस 4x इक्वल्स टू 31 माइनस एक्स, और 3x इक्वल्स टू 45 और x इक्वल्स टू 15. ठीक है ना, 24 वाला भी हम लोग किए हैं, एग्जाम्पल में सॉल्व करने का दरकार नहीं है आपको. 25 वाला देखिए, स्पीड ऑफ टू ट्रेन बोल दिया 7:8 और सेकेंड ट्रेन जा रहा है 400 किलोमीटर 5 घंटा में. तो स्पीड ऑफ द सेकेंड ट्रेन इज 400 किलोमीटर बाय 5 आवर, दैट इज 80 किलोमीटर पर आवर. स्पीड ऑफ द सेकेंड ट्रेन इज 80 किलोमीटर पर आवर, तो स्पीड ऑफ द फर्स्ट ट्रेन क्या होगा? 80/8 × 7, दैट इज 70 किलोमीटर पर आवर, दैट इज 70 किलोमीटर पर आवर. That is 70 किलोमीटर पर आवर. ठीक है, चलो कुछ कुछ क्वेश्चन हम दे रहे सॉल्व करो. Divide 1024 in the ratio of 9:7. Divide 1024 in the ratio of 9:7. कितना आया? 576 एंड 448 सबका आया. नेक्स्ट, फाइंड थ्री नंबर्स
इन द रेशियो 2:3:5, फाइंड थ्री नंबर्स इन द रेशियो 2:3:5, द सम ऑफ स्क्वायर द सम ऑफ स्क्वायर्स ऑफ हूज इज 608. तीन नंबर का रेशियो है 2:3:5, द सम ऑफ स्क्वायर्स ऑफ हूज इज 608. तो हम लोग क्या करेंगे, 2x का स्क्वायर प्लस 3x का स्क्वायर प्लस 5x का स्क्वायर इज इक्वल टू 608. कितना आ रहा है बताना तो एक बार मेरे को. एक्स का वैल्यू कितना आ रहा है, 4 आ रहा है. एक्स सॉल्व करके 4 आएगा तो नंबर्स क्या हो गया, 8, 12, 20. थक गया. 8, 12, 20. ठीक है, चलो नेक्स्ट. डिवीजन ऑफ रुपीज 750, डिवीजन ऑफ रुपीज 750 इन द रेशियो 4:5:6, इन द रेशियो 4:5:6, डिवीजन ऑफ रुपीज 750 इन द रेशियो 4:5:6. क्या हुआ, कितना कितना आ रहा है, 200, 250 और 300. नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, डिवाइड रुपीज 581 अमॉन्ग एबीसी सो दैट 4a = 5b = 7c. मैंने हिंट दिया आपको रेफर एग्जांपल, मतलब एक एग्जांपल हिसाब का हम लोग किए थे जहां पर पहले हम लोग ने क्या किया था, a:b:c का रेशियो निकाला था. अब a:b:c का रेशियो निकाल लेंगे तो फिर तो बांटना आपको आता ही है. मिस्टेक मत कर दीजिएगा, इसका रेशियो 4:5:7 नहीं होगा, 1/4:1/5:1/7. तो इसका रेशियो मेरे हिसाब से आएगा, आप करिए पहले. एक्सेलेंट, करने का दरकार क्या था, 4 में 7 × 5 कर दीजिए, 35:28:20. अब बांट दीजिए 581 को इसमें.
टन ए का कितना आ रहा है 240 और बी का और सी का 140 ठीक है। What must be added to each term of the ratio? What must be added to each term of the ratio 49:68 so that it becomes 3:4 तो क्या लिखेंगे हम लोग 49 प्लस एक्स बाय 68 प्लस एक्स कितना रहा एक्स का आंसर 2 तो कभी जीवन में नहीं आया एट इज द आंसर इसका शॉर्टकट सीखना है बोलो तो सिखाएंगे हम पक्का 49 × 4 − 68 × 3/1 क्या किए बोलो क्रॉस मल्टीप्लाई डिवाइडेड बाई डिफरेंस बिटवीन द रेशियो तुम्हें एग्जाम में खड़ा खड़ा कर देगा चौक जाएगा पब्लिक मत करके आना ये सब काम जैसे हम लोग अभी एक सम किए थे ना 19:31 में क्या सब्ट्रैक्ट करेंगे तो रेशियो क्या आएगा 1:4 ये किए थे ना आप लोग एक सम्स आप लोग क्या लिखे होंगे उसमें 19 − x / 31 − x = 1/4 ठीक है हम लोग क्या करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई बाय डिफरेंस बिटवीन द रेशियो करके देख लो झूठ नहीं बोलते हैं ठीक है दो क्वेश्चन बढ़िया बढ़िया लिखाएंगे एकदम बढ़िया से करना है एकदम उसको इफ एज मनी इज टू बीज मनी इफ एज मनी इज टू बीज मनी इज 4:6 एंड इट्स मनी इज टू सीज मनी And its money is to seize money is 2:3. क्वेश्चन का मतलब क्लियर हुआ
ए का बी के साथ में रेशियो क्या है, 4:2, और ए का सी के साथ में रेशियो क्या है, 2:3, फुल स्टॉप. इफ ए हैज ₹800, इफ ए हैज ₹800, देन सी हैज डैश, देन सी हैज डैश. भैया ए इज टू सी का रेशियो क्या है, 2:3, तो सी का आंसर हो जाएगा, देखो ये. सोच है, नेक्स्ट अप ₹1980 आर डिवाइडेड अमॉन्ग ए बी सी, ₹1980 आर डिवाइडेड अमॉन्ग ए बी सी, सो दैट हाफ ऑफ एज पार्ट, हाफ ऑफ एज पार्ट कॉमा 1/3 ऑफ बीस पार्ट एंड 1/6 ऑफ सीज पार्ट आर इक्वल. हाफ ऑफ एज पार्ट कॉमा 1/3 ऑफ बीस पार्ट एंड 1/6 ऑफ सीज पार्ट आर इक्वल. फाइंड आउट बीस पार्ट. बच्चा को क्रैक करना होगा तो एक सेकेंड में क्रैक करके निकल जाएगा कि क्या बोला है. गुरु बजाओ ताली, ये बोला है. एक सेकेंड में सम्स क्रैक, एक सेकेंड में. कि ए का आधा बी का 1/3 सी का 1/6 बराबर है, तो मेरा ए इज टू बी इज टू सी आ गया. बी निकाल ले, कितना आ रहा देख लो, 540 आएगा मेरे हिसाब से. तो गुरु हमारा कैलकुलेशन में मुंह मत बनाओ. तुम जो यंत्र से कर रहे हो उसको हम नहा के पी लिए. आया कि नहीं आया 540? हाँ बताओ. 540 नहीं आया, मैं तुम्हारा यंत्र में प्रॉब्लम हो गया है. और हम जब 540 निकाले तो मुंह बना रहे थे. आया ना 540? वेरी गुड. ठीक है, ये एक हल्का सा छोटा सा कॉन्सेप्ट, मतलब 2-3 मिनट वाला कॉन्सेप्ट बच गया है. अदरवाइज वी हैव कवर्ड अ लॉट ऑफ वाइटल एरिया ऑफ द रेशियो. वो तो फिर सम्स प्रैक्टिस करते करते अगर कुछ वापस मिलेगा तो वापस से उसको देख लेंगे, बट जहां तक मेरे को लगता है कि दिस विल बी एनफ. अ बैग कंटेन्स, अ बैग कंटेन्स ₹1 कॉमा 50 paise and 25 paise coins. A bag contains 1 rupee, comma 50 paise and 25 paise coins in the ratio of 5:6:7. In the ratio of 5:6:7. In the ratio of 5:6:7. Full stop. If the total amount is ₹390, if the total amount is ₹390, if the total amount is ₹390, find the number of coins of each kind.
फाइंड द नंबर ऑफ कॉइंस ऑफ ईच काइंड देखिए सबसे पहले तो मैं 5x, 6x, 7x ले लूंगा ये एक रुपया ये आठाना ये चवन्नी तो 50 पैसा मिलेगा तो एक रुपया होगा और 4 25 पैसा मिलेगा तो एक रुपया होगा तो 5x तो सही है 6x को डिवाइडेड बाय 2 करेंगे जितना आठाना आठाना है दो दो आठाना करके दो दो आठाना करके मिलाएंगे तो एक रुपया बनेगा ना प्लस 7x बाई 4 इक्वल्स टू 390 कहीं गलत है तो बोलो हम गलत हो सकते हैं कभी कभी लगता है अपुन भगवान है हर समय नहीं लगता है तो अगर हम गलत है तो बताइए आप कॉन्सेप्ट में अगर चवन्नी का 6x कॉइन है तो चवन्नी का वैल्यू कितना होगा 6x बाई 2 आठाना का और चवन्नी का 7x बाई 4 तो एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा 20x प्लस 12x प्लस 7x इक्वल्स टू 1560 तो x का आंसर आएगा आपका 1560 बाई 39 40 आ रहा है तो 200 240 280 नहीं विश्वास हो रहा हमारा बात का कि 201 रुपया का कॉइन है दोस्तों क्या समझ के रखे आप हमको देख मिला लीजिए 200 इंटू 1 240 इंटू 0.5 280 इंटू 0.25 करके देख लीजिए 390 आया या नहीं आया आया देखते कितना आया क्वेश्चन देंगे तो समझ में आएगा अ बैग कंटेन्स रुपीज 187 A bag contains rupees 187 in the form of 1 rupee, comma 50 paise and 10 paise coins. A bag contains rupees 187 in the form of 1 rupee, comma 50 paise and 10 paise coins in the ratio 3:4:5. In the ratio 3:4:5, find the number of each type of coin. Find the number of each type of coin. Find the number of each type of coin. थ्री एक्स प्लस फोर एक्स बाई टू प्लस फाइव एक्स बाई टेन इक्वल टू 187 30x प्लस 20x 5x इक्वल टू 1870 बाई 55
एक्स का वैल्यू कितना आ रहा है, 34 आ रहा है। हाँ क्या आप लोग ऐसे ही किए हैं क्या जैसे हम किए हैं अभी? इसका भी एक छोटा सा टेक्निक है, शॉर्टकट है, ठीक है? क्या शॉर्टकट है देखिए, रेशियो क्या है 3:4:5, इसका दाम एक, इसका दाम आधा, इसका दाम 1/10, राइट? तो हम लोग 187 डिवाइडेड बाई 3:1 प्लस 4:2 प्लस 5:1/10 कर देंगे तो मेरा आंसर आएगा 34। अब इसको सबसे मल्टीप्लाई कर दीजिए, नंबर ऑफ कॉइंस आ जाएगा, इसको सबसे मल्टीप्लाई कर दीजिए तो नंबर ऑफ कॉइंस आ जाएगा। बोलिए, ठीक है? तो कॉन्सेप्ट क्लियर करना बहुत जरूरी है। तो बताइए मिस्टर यश, व्हाट इज रेशियो? रेशियो इज अ कंपैरिजन बिटवीन क्वांटिटीज ऑफ सिमिलर नेचर एंड सेम यूनिट, ठीक है? रेशियो इज एक्सप्रेस्ड इन द फॉर्म ऑफ एक्स इज टू वाई एंड वी रीड इट एज एक्स इज आई एस इज टीओ टू वाई, दिस इज टू डिनोट्स डिवाइड, सो वी कैन राइट इट एज एक्स बाई वाई। नाउ एक्स इज द फर्स्ट टर्म और द एंटीसीडेंट एंड वाई इज द सेकेंड टर्म और द कॉन्सिक्वेंट, करेक्ट? सो बेसिकली रेशियो इज एक्सप्रेस इन द फॉर्म ऑफ एंटीसीडेंट इज टू कॉन्सिक्वेंट। नाउ इफ एक्स इज ग्रेटर देन वाई इट इज रेशियो ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी, इफ एक्स इज इक्वल टू वाई इट इज रेशियो ऑफ इक्वालिटी एंड इफ एक्स इज लेस देन वाई इट इज रेशियो ऑफ लेसर इनइक्वालिटी, करेक्ट? And if we are finding out ratio of integers that is commensurable and ratio of non-integers like such, it is non-incommensurable, correct? Order of the terms of the ratio is important. It means that 1:2 is not same as 2:1. 1:2 is not same as what? 2:1. And ratio is generally expressed in the lowest form. Now the types of ratio: duplicate, triplicate, subduplicate, subtriplicate, inverse, compound. Compound ratio is basically product of all the ratios. Product of all the ratios. Clear? And what is duplicate? Compounding with itself. Triplicate, compounding with itself twice. So basically duplicate mein square karna padta hai. Triplicate mein cube. Subduplicate mein root. Aur subtriplicate mein inverse mein kya hai? Reciprocal of the original ratio. Clear? Uske baad kya tha? पहला पहला दूसरा दूसरा वाला टेक्निक था, ए इज टू बी अगर 2:3 है तो 2x 3x भी ले सकते हैं, 2:3 भी ले सकते हैं, ठीक है? और फिर वो माइनस करने वाले में टेक्निक क्या था, क्रॉस मल्टीप्लाई को सब्ट्रैक्ट करके डिवाइडेड बाय डिफरेंस बिटवीन द रेशियो। ये कॉइन वाला का टेक्निक क्या था, वैल्यू डिवाइडेड बाय रेशियो इनटू वैल्यू ऑफ द कॉइन। एक रुपया का मतलब एक रुपया ही होता है, 54 का मतलब आधा होता है, 10 पैसे का मतलब 1/10 होता है। तो ये मेरा 34 लॉट आ गया। एक लॉट में 3 1 रुपया का कॉइन है, 4 8 आना है और 5 10 पैसा है। तो हाउ मेनी लॉट्स आई नीड टू सर्व, 34 इंटू रेशियो गिवेन विल गेट द नंबर ऑफ कॉइन्स। क्लियर? एनी इशू? लास्ट में जाते जाते क्या याद रखना है, रेशियो इज अ कंपैरिजन ऑफ क्वांटिटीज ऑफ सिमिलर नेचर एंड सेम यूनिट। ऑर्डर ऑफ द टर्म्स ऑफ द रेशियो इज इंपॉर्टेंट। It is expressed in lowest form. Greater inequality, x greater than y. Lesser inequality, x less than y. Ratio of equality, x equals to y. Ratio of integers is also known as commensurable ratio. Ratio of non-integers is incommensurable ratio. Clear? Duplicate mein kya karna padta hai? Square. Triplicate mein cube. Subduplicate mein square root. Subtriplicate mein cube root. और उसमें इनवर्स में उल्टा, कंपाउंड में मल्टीप्लाई। क्लियर? ठीक है?